أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. امام حسین علیہ السلام فور عالمی چینل کربلا مقدسہ کے آن لائن ٹرانسمیشن پروگرام عارفت منتظر اجل اللہ تعالی فرجہ الشریف میں آپ کی خدمت میں حاضر ہے، اور ہمارے جتنی بھی ٹرانسمیشنز ہیں ان کو آپ ملاحظہ فرما سکتے ہیں، جادو ٹی وی، روکو ٹی وی، امیزون فائر ٹی وی، ایپل ٹی وی، اور اس کے علاوہ ہمارا ایک اپلیکیشن بھی ہے کہ جس کو آپ ڈاؤن لوڈ کر کے دنیا کے کسی بھی منطقے میں اور جس کونے میں بھی آپ بیٹھے ہیں وہاں سے آپ کربلا مقدسہ کی نورانی فضاؤں کو ملاحظہ فرما سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ ہمارے پروگرامز کو بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ جو حضرات سوشل میڈیا کے ذریعے سے ہمیں فالو کرنا چاہتے ہیں تو فیس بک اور یوٹیوب کے ذریعے سے بھی ہمارے آن لائن نشریات کو آپ ملاحظہ کر سکتے ہیں. اس وقت اس پروگرام میں معرفت امام زمانہ اجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کے عنوان سے گفتگو کا سلسلہ جاری ہے، اور ایک جو اس مہم بحث میں ایک ٹاپک جو جس کے اوپر ہم پہلے بھی بحث کر چکے ہیں وہ یہ ہے کہ خود ظہور امام زمانہ علیہ السلام کے لیے آمادگی کرنا. اب یہ آمادگی جو ہے، ایک دفعہ ایسے شخصیات ہیں کہ جو ہر اعتبار سے صحیح ہے، معتدل ہے، عبادت کے اعتبار سے دیکھتے ہیں، دوسرے اعتبار سے دیکھتے ہیں، ان کے گھرانے مذہبی گھرانے ہیں، لیکن ایک دفعہ ہم ایسے کچھ افراد کو بھی دیکھتے ہیں کہ جو جس کو کہا جائے کہ آدھے مذہبی ہے اور آدھے جو ہے وہ دنیا کے کاموں میں اور دنیا کے جو ایکٹیویٹیز ہے بہرحال اس میں مصروف ہے. اب یہ لوگ جو اس ٹائپ کے ہیں کہ اگر کوئی مذہبی ایام ہوتے ہیں تو یہ شرکت کرنے والے ہوتے ہیں، جیسے مثلا محرم کے ایام ہیں یا دوسرے اہل بیت سے جو منسوب ایام ہوتے ہیں اس میں یہ افراد جو ہے وہ شرکت کرتے ہیں اور عزاداری کرتے ہیں اور ہر اعتبار سے محبان اہل بیت ہوتے ہیں اور عقیدے کے اعتبار سے بھی شیعہ ہوتے ہیں. لیکن جو ہی ایام جو ہے وہ اہل بیت سے منسوب ایام جو ختم ہو جاتے ہیں تو یہ لوگ جو ہے ان کی پوری زندگی کا جو لائف سٹائل جس کو کہتے ہیں وہ بالکل جو ہے چینج ہو جاتا ہے، بالکل چینج ہو جاتا ہے. اب یہ ہے کہ یہ لوگ جو ہے جو دلیل پیش کرتے ہیں وہ یہی کہتے ہیں کہ ہمیں دنیا میں بھی رہنا ہے اور ہمارے اخراجات بھی ہے اور کام بھی کرنے ہیں، تو ہمارے لیے مشکل ہے کہ ہم جو ہے ہمیشہ اسی لباس میں رہے اور اسی طریقے سے جو ہے وہ زندگی گزارے. اب ان لوگوں کے لیے عرض یہ ہے کہ دیکھیں، اگر اس طریقے سے ایک غلط استدلال انسان کر رہا ہے کہ ہم جو ہے زندگی جو ہے ہم جا کے پورے جو ہے لائف سٹائل جو ہے اگر یہی دین ہے تو یہ غلطی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ دین جو ہے وہ لباس کے ساتھ نہیں ہے، انسان کی نیت کیا ہے اس کے ساتھ دین ہے. انسان اگر کوئی اور کام بھی کر رہا ہے تو کوشش کرے کہ گناہ جو ہے اس میں شامل نہ ہو. باقی کپڑے پہننے سے کوئی دین کی کوئی مشکلات ایجاد نہیں ہوتے. انسان کے کپڑے ہیں، مثلا آپ کسی ایسی جگہ پہ زندگی گزار رہے ہیں کہ جہاں ان کے کپڑے جو ہے وہ زیادہ اسلامی، جیسے اسلامی ڈریس ہوتے ہیں، اس اعتبار سے نہیں ہیں، تو ضروری نہیں ہے کہ انسان جو ہے وہ پورے ڈریس کو جو ہے وہ چینج کریں اور لوگوں کی نظروں میں آ جائے. ایسا نہیں کرنا چاہیے. ٹھیک ہے، آپ اسی لباس میں رہے لیکن آپ جو ہے وہ گناہ سے پرہیز کریں. ہنر جو ہے وہ یہ ہے کہ انسان جو ہے وہ گناہ سے کس قدر پرہیز کر سکتا ہے، یہ ہنر ہے. کہ اگر انسان جو ہے وہ رہ تو گناہ کے بیچ میں رہ رہا ہے لیکن کیا ہے کہ گناہ سے جو ہے وہ اپنے آپ کو بچ رہے. بقول تعبیر جو حضرت امیر المومنین علیہ السلام کی تعبیر ہے، بڑی عجیب تعبیر ہے، فرمایا کہ لوگوں میں ایسے رہو جیسے منہ میں زبان ہوتی ہے. یعنی اگر آپ زبان کو دیکھیں تو اس کے ارد گرد دانت ہے، اور دانت جو ہے زبان کو لگ جائے تو زبان زخمی ہو جائے، لیکن اس کے باوجود بھی آپ غور کرتے ہیں جب ہم گفتگو کرتے ہیں تو بسا اوقات ہماری زبان دانتوں کے درمیان آ جاتی ہے،
बस औकात दांतों से पीछे चली जाती है, कभी दांतों को लगती रहती है हर एतबार से, लेकिन दांत जो है वो टकरा नहीं रहे। ये हुनर है, जबान की हुनर है कि वो अपने आप को दांतों से बचा रही है। क्या खूबसूरत ताबीर है हज़रत अमीर अल-मोमिनीन अलैहिस्सलाम की, फरमाया कि ऐसे रहें जैसे दांतों में जबान रहती है, बचता है। तो हम लोगों के लिए भी यही मशल रहा है कि हम लोग अगर माशरों में रह रहे हैं कि जहाँ पर हर किस्म के मुश्किलात है, अगर आप थोड़ा सा कदम उठाते हैं वहाँ गुना ही गुना है, लेकिन आप जो है आप किस कदर हुनरमंद है, किस कदर आप अपने आप को बचा सकते हैं, ये ज़रूरी है। तो ये जो ज़बान और दांतों की ताबीर है बड़ी दकीक ताबीर है, और ये शख्स जो गुनाहों में रह के अपने आप को गुनाहों से बचा रहा है, ये असल ये है। अगर आप एक शहर में, जैसे हम यहाँ पर शहर मुकद्दस करबला में बैठे हैं, तो यहाँ पर तो ज़ाहिर है कि इस्लामी रूल्स है और हरम के नज़दीक है, यहाँ पर कवानीन भी ज़ाहिर है कि इस्लामी कवानीन है। ख़वातीन भी जब यहाँ तशरीफ़ लाती हैं, चाहे जिस मुल्क से भी हो, यहाँ पर जो है वो मुकम्मल लिबास के साथ है। यहाँ पर कोई खुदा ना खास्ता कोई ऐसे चीज़ें नहीं है, मनशियात यहाँ पर नहीं है कि जिसको इंसान इस्तेफादा करे, कोई और ऐसी गुनाह के कुछ ज़्यादा ज़राए नहीं है, ज़ाहिरन कोई ज़्यादा ज़राए नहीं है। तो ऐसे माहौल में तो इंसान साफ़ सुथरा रहेगा, और ये कोई कमाल की बात भी नहीं है। एक शख्स जो है वो जाके गार में बैठा हुआ है, गार में अपनी ज़िंदगी गुजार रहे, तो वह तो गुनाह की कोई असरात ही नहीं है। हुनर उस शख्स का है, वो शख्स जो है हुनरमंद है, वो शख्स जो है बाकमाल है कि जो माशरे में रह के जिसके चारों तरफ गुनाह ही गुनाह हो और ये फिर भी जो है वो अपने आप को बचाए, ये शख्स जो है वो ज़हूर इमाम ज़माना अजलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ के लिए क्या खूबसूरत तमरीन कर रहा है। इमाम को इस किस्म की लोगों की ज़रूरत है, चूँकि अगर आप देखें तो बस औकात जो खुश्क मजहबी लोग होते हैं वो बस औकात कुछ ज़्यादा ही भटक जाते हैं, गुमराह हो जाते हैं। आपने खवारिज की आप तारीख़ पढ़ चुके हैं कि खवारिज ऐसे लोग थे कि जो उनकी पेशानियों के ऊपर सजदों के निशानात थे, उनकी कोहनियों के ऊपर, उनके घुटनों के ऊपर ज़ख़म हो गए थे, इतने उन्होंने सजदे क़याम रकू ये किए हुए थे। लेकिन आखिर में क्या हुआ, खुश्क मजहबी थे, अकल नहीं है, बेअकल है। बेअकली ये है कि जाके वक्त के हुज्जत के साथ जाके उन्होंने जंग शुरू कर दी। वही जंग सिफ़ीन में जब माविया ने कुरान नेज़ों पर उठा लिए, तो ये लोग जो है उन्होंने कहा कि हम कुरान से तो नहीं लड़ेंगे, और हुज्जत खुदा के मुकाबले में आ गए। तो हम लोगों को हुनर जो है ज़िंदगी का सीखना चाहिए, ना ये कि इंसान जो है वो दूसरी तरफ चला जाए। यहाँ पर एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं और इंशाल्लाह अज़ीज़ प्रोग्राम के नेक्स्ट सेगमेंट में हमारे मौजूद मेहमान के हाजिर खिदमत रहेंगे। यहाँ पर ब्रेक लेते हैं। दोबारा आपके हाजिर खिदमत है और इंशाल्लाहुल अज़ीज़ इस प्रोग्राम के सेगमेंट में इंशाल्लाहुल अज़ीज़ हमारे मौजूद मेहमान के हाजिर खिदमत रहेंगे। और आज के हमारे मौजूद मेहमान है अली जनाब मौलाना सैयद मुज्तबा उल हसन नकवी साहब क़िबला। तो इंशाल्लाहुल अज़ीज़ हाजिर खिदमत रहेंगे और कंट्रोल रूम से कोशिश भी हो रही है कि उनके साथ राब्ते को कायम किया जा सके, और इंशाल्लाह प्रोग्राम को इसी उनवान से जहाँ से हमने आज आगाज़ कर दिया कि इंसान जो है वो बुराइयों से अच्छाई की तरफ रजू करे, इस उनवान से हम गुफ्तगू करेंगे। और ये ग़ैबत इमाम ज़माना अजलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ के दौर में एक मुहिम अमर है जिसकी ज़िम्मेदारी जो है मोतदिल लोगों की ज़िम्मेदारी है कि वो दूसरे लोगों को भी रग़बत दिलाएं
इस मौजू की तरफ, चूंकि ज़ाहिर है कि हो सकता है कि एक जवान इस कदर इस मौजूआत से उसको आशनाई हासिल ना हो, लेकिन उस नौजवान को उस काम छोड़ाने से बेहतर है कि आप उनको कहें कि मसलन आप इस मुल्क में ज़िंदगी ना गुजारें, इससे बेहतर है कि उसको वो हुनर सिखाया जाए। आज के हमारे मोअज़्ज़ज़ मेहमान आली जनाब मौलाना सैयद मुज्तबाउल हसन नकवी साहब क़िबला हमारे साथ मौजूद हैं। इंशाअल्लाह अज़ीज़ गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं और इस टाइम हमारा खुशबख्ताना राब्ता भी कायम हो चुका है। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या हाल है आगा साहब? ठीक हैं अल्हम्दुलिल्लाह, दुआएं हैं आपकी, आप खैरियत से हैं इंशाअल्लाह। सलामत रहे। सबसे पहले तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम टीवी के तमाम अराकीन की तरफ से आपके नहायत ही ममनून और मशकूर है कि आपने अपनी कीमती अवकात में से वक्त निकाला और हमें खिदमत का यह मौका फराहम फरमाया। सलामत रहे। मैं वक्त को ज़ाया किए बग़ैर आपकी खिदमत में सवालात का सिलसिला शुरू करना चाहूँगा और पहला सवाल, चूँकि प्रोग्राम के इब्तदाई सेगमेंट में हम उसी टॉपिक पे गुफ्तगू कर चुके हैं कि इंसान किस तरीके से नेकियों की तरफ, अच्छाई की तरफ रजू कर सकता है, तो पहला सवाल भी मेरे इसी उनवान से है कि किस तरीके से एक मर्द मोमिन अच्छाइयों से बुराइयों से अच्छाइयों की तरफ रुजू कर सकता है, इस पर अगर आप वजाहत फरमाएं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बड़ी आसानी से तो ये कह लेते हैं कि हमारे बारहवें इमाम पर्दे गैबत में, बेशक दरअसल वो पर्दे गैबत में नहीं है, दरअसल हमारी आंखों के आगे गुनाहों का एक पर्दा चढ़ा हुआ है जिसकी वजह से हम इमाम को देख नहीं सकते। बेशक बेशक। एक बच्चा ना अपनी माँ के साथ बाजार में निकल जाए तो वो माँ से जुदा हो जाए ना तो रोने लगे जी। वो इकट्ठे हुए बच्चे से पूछने लगे, अरे बच्चे तुम क्यों रो रहे हो? बच्चा ये नहीं कहेगा मैं माँ से जुदा हूँ, बल्कि वो कहेगा मेरी माँ मेरे से गुम हो गई है, जुदा हो गई है। अल्लाह अकबर। इसी तरह हमारी भी यही मिसाल है, हम गुनाहों में इतने डूबे हुए हैं कि हमारी आंखों के आगे गुनाहों का एक पर्दा आ गया, हमें इमाम जमाना नजर नहीं आ रहा। बेशक। हमें तरफ रजू करना चाहिए। हाँ, हम अच्छे अमालों की तरफ रजू करना चाहते हैं तो हमारे एक जिस्म में एक ऐसा अज़ा है, अगर हम उसे पाक कर लें तो हम हर तरह के गुनाह से बच जाएंगे। बेशक। उसे हम कहते हैं ज़बान। ये ज़बान है गीबत करती है, ये ज़बान है झूठ बोलती है, ये ज़बान है जो लोगों का हक खा जाती है, ये ज़बान है जो एक की बात दूसरे को जाकर बताती है और लोगों को आपस में लड़ाई का सबब बनती है। इसलिए हमें ज़बान को पाक कर लेना चाहिए। रसूल खुदा के पास एक शख्स आया, कहता है या रसूल अल्लाह मैं एक गुनाह में मुब्तला हूँ, ऐसा कौन सा अमल करूँ कि मैं इस गुनाह से बच जाऊँ? उन्होंने कहा अपनी ज़बान को पाक कर लो। आदत से मजबूर था, चोरी डकैती वाला गुनाह करता था, रात की तरह खिंचा गई, उसके कुछ दोस्त आ गए, उन्होंने कहा आओ चोरी डकैती की तरफ चले। सही। आदत से सामान उठाया उसने और घर की चौखट से चंद कदम दूर गया तो उसने सोचा कल को ये मामला रसूल खुदा के पास जाएगा, उनसे तो मैंने वादा किया है कि मैंने सच बोलना है, जबान को पाक रखना है, तो मेरी चोरी पकड़ी जाएगी। सही। जिन कदम चौखट से बहर गया उन्हीं कदमों से वापस लौट आया। अब उसने अमल क्या किया? जबान को पाक कर लिया। अल्लाह तो क्या रसूल खुदा की हदीस भी है, عن ابن مسعود قال سألت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أي الأعمال أحب إلى الله؟ ابن مسعود سے روایت ہے، رسول خدا سے پوچھا یا رسول اللہ کوئی ایسا عمل بتائیں جو خدا کو بہت زیادہ پسند ہے۔ صحیح۔ رسول خدا نے بڑا پیارا لفظ فرمایا، انہوں نے کہا قال الصلاة لو وقتها، نماز کو وقت پر ادا کرو، یہ خدا کو بہت زیادہ پسند ہے۔ سبحان اللہ۔ भाई वक्त का है ये नहीं कि अब एक बजे है पढ़ नमाज का टाइम तो 5 बजे पढ़ रहे जी। ये वक्त नहीं है। वक्त जैसे अल्लाह अकबर अजान की गूंज उठे तो मस्जिद की तरफ चलना हम पर वाजिब है पड़ा। बेशक। एक शख्स था, नमाज प्रेजी था, कभी झूठ नहीं बोला था, ना महरम को कभी आंख उठाकर नहीं देखा था, लेकिन नमाज को वक्त पर अदा नहीं करता था। अल्लाह। रात को वो सोया, सोना था, ख्वाब में उसने देखा मैशर का मैदान सज गया है,
खुदा के आगे उसके अमाल रखे गए। हिसाब व किताब शुरू हुआ, परवरदिगार ने फरिश्तों को हुक्म दिया इसको पकड़ो और जहन्नम की तरफ ले जाओ, जब जहन्नम में फेंक दो। अल्लाह रोने लगा, ऐ परवरदिगार मैंने कभी झूठ नहीं बोला था, कभी गीबत नहीं की, कभी किसी का हक नहीं खाया, तो फिर भी मुझे जहन्नम में। अल्लाह बस परवरदिगार ने कहा इसको पकड़ो और जहन्नम में फेंक दो। घसीटते हुए ले जा रहे हैं जहन्नम के किनारे पे, जैसे ही पहुंचा देखा एक नूर भागता हुआ इसके पास आ गया। अल्लाह अकबर। रुका फरिश्तों को, रुक जाओ अभी ना फेंको। शख्स रोने लगा, है नूर तुझे इतनी देर क्यों लगी, अल्लाह तू टाइम पे नहीं आ। उस वक्त उस नूर ने कहा मैं वही नमाज हूँ जिसे तू अहमियत नहीं देता था, सुभान जैसे तूने मुझे वक्त पर अदा नहीं किया इसी तरह आज मैं भी वक्त पर नहीं आया। सुभान अल्लाह। ये हमें नमाज को अदा करना चाहिए, बल्कि कुरान में भी परवरदिगार कह रहे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हुनफा अवयुकुमुस्सलात अवयुतुज़्ज़कात ज़ालिका दीनुल क़य्यिमा। सुभान नमाज अदा, ज़कात अदा करो, यही सच्चा दीन है बड़ा। बेशक। हाँ फिर उसने कहा इब्ने मसूद ने सुम्मा ये शय है, उसके बाद कोई शय है जो खुदा को बहुत पसंद है? जी। कहा काला बिर्रुल वालिदैन, वालिदैन के साथ नेकी करो, ये भी खुदा को बहुत ज्यादा पसंद है बड़ा। बिल्कुल। वालिदैन के साथ अच्छा बर्ताव करो, ये भी खुदा को बहुत ज्यादा पसंद है। नमाज के बाद वालिदैन का हुक्म आया सही। तो उनके साथ नेकी करो। बेशक। देखे थे मौसम में बहार आता है तो हर तरफ सब्जाजार होता है, इसी तरह जिस घर में वालदैन का साया हो वो घर भी मौसम बहार की माने, सुभान। जिस घर में वालदैन का साया ना हो वो मौसम खजा की माने, पत्ते झड़ जाते हैं, देखते हैं हर तरफ देखने का माहौल खत्म हो जाता है, इसी तरह जिस घर में वालदैन का साया ना हो तो वो मौसम खजा की माने। बेशक बेशक। ने कहा या रसूल अल्लाह इसके बाद कोई अमल है जो खुदा को बहुत ज्यादा पसंद है? सब बेशक है पढ़ा। काला अल जिहाद फी सबीलिल्लाह, अल्लाह की राह में जिहाद खुदा को बहुत पसंद है। जिहाद का मतलब ये नहीं तलवार को उठाकर आप मैदान में चले जाएं, ये जिहाद अपने नफ्स के साथ लड़ना ये सबसे बड़ा जिहाद है पढ़ा। बेशक बेशक। सबसे बड़ा जिहाद है मेरा, क्योंकि मौजू भी यही है अच्छे अमाल की तरफ रुजू करना। जी। रसूल खुदा के पास एक शख्स आया, कहता है या रसूल अल्लाह रात को मैंने एक ख्वाब देखा है कि मैं ख्वाब देखा है। रसूल खुदा ने कहा अर्ज करो क्या देखा है? कहता है मैं एक जंगल में होता हूँ, उस जंगल में मेरे पीछे एक शेर लग जाता है। सही। उस शेर को डर कर भागने लगता हूँ, भागते भागते एक आगे कुआं आ जाता है। सही। मैं उस कुएं में जाता हूँ। अच्छा तुम कुएं में गिर जाते हो आगे? कहते कुछ दरख्त की कुछ जड़े होती हैं, मैं उनको थाम लेता हूँ, नीचे देखता हूँ एक सांप है, ऊपर देखता हूँ एक सियाह रंग का और सफेद रंग का चूहा है जो दरख्तों की जड़ों को काटता जा रहा है। सही। या रसूल अल्लाह इसकी तबीर अर्ज करी। रसूल खुदा मुस्कुरा कर कहते हैं जो जंगल में तेरे पीछे शेर लगा है ना, यह है मलकत मोर। अल्लाह अकबर। अगते आगे जिस कुएं में तू गिरा है ना वो कुआ है तेरी कब्र। अल्लाह। और नीचे तुम सांप देखा है ना वह है कब्र का अजाब। अल्लाह। और जिन जड़ों को तूने थामा हुआ है ना यह है तेरी ईमान की जड़ें, और ऊपर जो सियाह रंग का और सफेद रंग का चूहा देख रहा है ना जी वो है तेरा दिल। हाँ अगर तू नेकी की तरफ इत्तकाब करेगा वो तेरा दिल पुर नूर होता जाएगा, ईमान की जड़ें मजबूत जाएंगी और तू कब्र के अजाब से बच जाएगा। बेशक। हाँ अगर तू गुनाहों की तरफ मुर्तकब होगा, गुनाह करेगा तो तेरा दिल सियाह पड़ता जाएगा, ईमान की जड़ें कटती जाएंगी और तू अजाब में मुब्तला हो जाएगा। अल्लाह अकबर। अल्लाह अकबर। करना चाहिए। खुदा कुरान में भी फरमा रहे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल्लज़ीन आमनु व आमिलुस्सालिहात उलाएकहुम खैरुल बरिया। ऐ ईमान वालों अच्छे अच्छे अमाल की तरफ रुजू करो। अच्छे अमाल से क्या मुराद? पहले बेनिमाजी था नमाजी बन जाए, पहले झूठ बोलना छोड़ जाए, पहले गीबत करता था गीबत करना छोड़ जाए, पहले वालदैन के साथ खिदमत नहीं करता था अब उनकी खिदमत करना और शुरू कर दे,
हाँ, अगर ये तमाम अमाल शुरू कर देता है, खुदा फरमा रहा है उलाए का हम खैरुल बर्रिया, सुभान मैं अल्लाह, उनको खैर तक पहुंचाऊंगा। कौन सी खैर तक? जज़ाउहुम इंदा रब्बिहिम जन्नतु अदनिन तजरी मिन तहतिहा अल-अनहार खालिदीना फिया अबदा। सुभान तो अल्लाह, बेशक मैं ऐसी जज़ा दूंगा, ऐसी जन्नत में दाखिल करूंगा जिसकी पुल के नीचे नहरें बहती होंगी, अल्लाह अकबर, दूध की नहरें, शहद की नहरें, खालदी नफिया आबदा, हमेशा उसी में रहेगा। बेशक खुदा ने आपको बड़ा प्यारा कसीदा पढ़ा, निकर रजी अल्लाह अनहु व राजू अनहु, सुभान तुम अल्लाह, अल्लाह राजी हो जाओगे, अल्लाह तुमसे राजी हो जाएगा। बेशक इसलिए बेशक हम रजू करना चाहिए। बेशक रब हमें कुरान को समझना है। सबसे आखिरी नसीहत मैं कुरान से करना चाहूंगा। बिस्मिल्लाह हम कुरान तो कुरान को हमने समझना कैसे? जी, कुरान में है ना बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुरान में हर तरह का इल्म है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वलो अन्ना कुरानन सुय्यरत बिहिल जिबालो अल्लाह अकबर, औ अर्ज़ो औ कुल्लिमा बिहिल मौता बलिल्लाहिल अम्रु जमीया। सुभान अल्लाह, परवरदिगार, कुरान में हर तरह का इल्म है। कुरान बेशक में गुसल का तरीका लिखा है, कुरान में वजू का भी तरीका लिखा है, कुरान में वालदैन के साथ खिदमत करने का भी तरीका लिखा है। बेशक बल्कि खुदा कुरान में कह रहा है वलो अन्ना कुरान सुय्यरत, कुरान में हर तरह का इल्म है। बिहिल जिबाल औ कुत्तियत बिल अर्ज़ औ कुल्लिमा बिहिल मौता बलिल्लाहिल अम्रु जमीया। सुभान इसी अल्लाह कुरान ये आप जमीन को भी शगफ्ता कर सकते हैं। जी, इसी कुरान के जरिए आप मुर्दों को भी रवानगी दे सकते हैं, उठा सकते हैं। बेशक इसी कुरान के जरिए आप पहाड़ों को भी रवानगी दे सकते हैं। जिबाल कन मैनी पहाड़, जी, पहाड़ों को भी रवानगी दे सकते हैं। बेशक ये तमाम निजाम उस परवरदिगार के हाथ में है। बेशक अब मैंने कहा कि कुरान में हर तरह का इल्म है, हमें कुरान को समझना है तो किसके पास जाना जरूरी है? जी वह जी अली के पास एक शख्स आया, कहता है मौला क्या कुरान में हर तरह का इल्म है? बेशक कुरान पाक किताब है, लरैब किताब है, उसमें कोई शक शुबे की गुंजाइश नहीं है, बेशक बल्कि जो कुरान पर शक करते हैं वो काफिर होता है। यकीन है, अच्छा मौला, इसका मतलब है जो कुरान को झुठला है वो काफिर होता है, उसमें हर तरह का इल्म है। जरा मुझे बताइए इस कायनात में टोटल अंबिया कितने हैं? सही मौला ने मुस्कुरा कहा एक कम 1,24,000 अंबिया आए। निका जी, ये क्या, कुरान में तो 25-26 का जिक्र हुआ है। अल्लाह मौला अकबर कह पता लग गया तू कुरान को झुठलाना चाहता है, जी, अब तेरे सवाल का जवाब मैं ही दूंगा। वाह, जा कूफे के बाहर एक नईम का पौधा है, उसके ऊपर उसका फल है, फल का नाम है नबोली। सही जा बाग से जा उसको तोड़ा। जी, बंदा परेशान हो गया, परेशानी की हालत में कहता है मौला आप सवाल का जवाब देने की बजाय कह रहे हैं जा उस फल को तोड़ा। मौला ने मुस्कुरा कर कहा तेरे सवाल का जवाब उसी में है। सही भागता हुआ गया, दरख्त पर चढ़ गया, फल को तोड़ा, सांस उबली हुई, भागता हुआ मौला के पास आया, पसीने में डूबा हुआ, कहता है मौला दिखाइए इसमें जवाब कहाँ है। मौला ने कहा इसका बीज निकाल। उसने बीज को निकाला। मौला ने कहा इसको हथेली पे रख। जी, उसने हथेली पर रखा। मौला ने कहा अब हथेली पे तूने रख लिया ना, अब जरा बता इस बीज को हम जमीन के हवाले करें तो क्या निकलेगा? उसने कहा मौला बीज है, जड़ें निकलेंगी, निकलेंगी शाखें निकलेंगी, दरख्त बन जाएगा। उन्होंने कहा अच्छा, अब बीज को ऊपर उठा। उसने बीज को ऊपर उठाया। मौला ने कहा अपनी हथेली पर रख। उसने अपनी हथेली पर रख। मौला ने कहा अब मुझे दिखा इसमें जड़ें कहाँ हैं, इसमें तने कहाँ हैं, इसमें शाखें कहाँ हैं। सुभान बंदा अल्लाह, परेशान हो गया, परेशानी की आलम में कहता है मौला जब तक मैं इसको जमीन के हवाले न करूं जड़े तने शाखे कुछ नहीं निकल सकती। मौला ने कहा फिर अपने सवाल का जवाब तूने ही दे दिया, जिस वाह, तरह इस जमीन के हवाले ना करें जड़े सुभान तने अल्लाह, कुछ नहीं निकल सकती, इसी तरह कुरान वारिस कुरान के पास ना आए तो समझ नहीं आ सकती। सुभान ये अल्लाह, कुरान सुभान अल्लाह, बेशक के पास आना लाजमी है। बेशक, अब आपके सामने आता है कि कुरान के जरिए आप मुर्दों को भी जिंदा कर सकते हैं। बेशक, हर तरह का इल्म है। हमारे छठे इमाम के पास एक शख्स आया, सलवात पढ़ लीजिए। اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. بسم الله. खुदा के पास खुदा मैंने हदीस पढ़ी है कि मुर्दे पर आपने कहा है कि मुर्दे पर 7 बार सूरत अलहम पढ़ दी जाए मुर्दा जिंदा हो जाएगा। जी,
मौला मुस्कुरा कर कहते हैं तो 7 बार कह रहे हैं तो सिर्फ 3 बार पढ़ दे मुर्दा जिंदा हो जाए। अल्लाह कहते हैं अकबर। मौला 3 बार, मैं कहता तू 3 बार कह रहे तो सिर्फ 1 बार पढ़ दे मुर्दा जिंदा हो जाएगा। बंदा कहता है मौला सिर्फ 1 बार, मैं कहता तू अल्लाह 1 बार कह रहे तो कलू से दिल से सिर्फ बिस्मिल्ला पढ़ दे मुर्दा जिंदा हो जाएगा। सुभान अल्लाह कहते हैं सुभान मौला अल्लाह। भाई ने मेरे साथ कब्रिस्तान में मुझे जिंदा करके दिखाई है, सही नात के कुरान को आजमाने लगे, काफिर तो पहले ही बन गया। अल्लाह मौला को लेकर कब्रिस्तान क्या पुरानी सी कब्र देखी, कहा मौला इस मुर्दे को जिंदा करके दिखाइए। मौला ने एक बार कहा अल्लाह का हुक्म मैं खड़ा हो जा, दूसरी बार कहा, तीसरी बार मुर्दा उठकर भागने लगा। वह वो शख्स परेशानी की हालत में खड़ा ही था, फिर चंद कदम चलने लगा। मौला ने कहा अब रुक जा, तूने सुभान अल्लाह कुरान कुरान को कुरान को अमल में लाने के लिए जबान का पाक होना लाजमी, बेशक कुरान बेशक जबान को सबसे पहले पाक करना चाहिए। बेशक बेशक जी आपने बेशक किबला, बहुत टाइम ही दिया, खूबसूरत गुफ्तगू आपने फरमाई, नहायत ही हिदायत और ईमान को ताज़ा करने वाली गुफ्तगू आपने फरमाई। आखिर में अगर इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के उनवान से मोमिनीन के लिए कोई मुख्तसरन कोई पैगाम है तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम टीवी के ज़रिए से मोमिनीन इंशाल्लाह समाअत फरमा रहे हैं, बिस्मिल्लाह कीजिए। इंशाल्लाह इंशाल्लाह अगला प्रोग्राम पे मैं पूरी गुफ्तगू इंशाल्लाह इमाम ज़माना पे रखूंगा इंशाल्लाह और आपको पूरा टाइम दूंगा। सलामत रहे, इंशाल्लाह शुक्रिया अब चैनल का भी लिंक आ गया मेरे पास, इंशाल्लाह इंशाल्लाह आपको फुल टाइम देते रहेंगे, इंशाल्लाह बस इंशाल्लाह आप टाइम देते रहेंगे। सलामत शुक्रिया जी, रहे, मौला आपको सलामत रखे। एक दफ़ा फिर भी आपके नहायत ही ममनून और मशकूर है। करबलाए मुकद्दसा में आपकी तरफ से और आपके फैमिली वालों की तरफ से नायब ज़ियारा और दुआ गो है और आपसे भी अल्तिमा से दुआ करते हैं। फ़ी अमानिल्लाह, खुदा हाफिज़, खुदा हाफिज़। जी ये थे हमारे साथ आली जनाब मौलाना सैयद मुश्तबाउल हसन नकवी साहब लाहौर से। अच्छी गुफ्तगू फरमाई और यकीनन आमाल जो है इंसान को चाहिए कि रजू करें उस नेक आमाल की तरफ और नेक उन चीज़ों की तरफ कि जो अल्लाह ने इंसान के लिए हुदूद मुतय्यन कराए। ज़रूरत इस अमर की है कि अगर इंसान जो है वो एक ऐसे माहौल में है कि जहाँ पर गुमराही के इम्कानात ज़्यादा है तो वहाँ इंसान क्या कर सकता है और क्या जो है वो अपने आप को बुराई से बचा सकेगा या नहीं बचा सकेगा, इस पे जो है ये एक अम्र मुहिम है। और हम जो है इब्तदा में भी इसी से पर ही गुफ्तगू कर रहे हैं कि एक शख्स जो है बहुत सारे ऐसे मोमिनीन की एक तादाद मौजूद है कि जो ऐसे ममालिक में ज़िंदगियां गुजारते हैं कि जहां गुनाह जो है वो कसरत से मौजूद है, यानी इंसान जो है मुख्तलिफ गुनाहों से वो जो है अगर एक कदम उठाता है तो वहां पर गुनाह का वसीला जो है वो मौजूद होता है। तो मैंने आपकी खिदमत में बयान किया कि इंसान का हुनर ही यही है कि वो गुनाहों में रह कर भी गुनाह न करे। ये जो है इसी को ही इंसान जो है अल्लाह इसी चीज़ की ही की तरफ अल्लाह रजू कराता है और अल्लाह को ये अमल पसंद है कि उसका बंदा जो है वो किस कदर खुलूस का मालिक है। इंसान जो है खुलूस ही से अल्लाह सुबहान व तआला ने खुलूस ही को पसंद फरमाया कि अगर रात है शदीद सर्दियों की रात है और लोग जो है वो सो रहे हैं और ये शख्स जो है वो नमाज के लिए उठ जाए सुबह, तो यकीनन जो सर्द इलाके होते हैं सर्द और जिसमें सर्दी होती है तो यकीनन सुबह की नमाज जो है वो काफ़ी मुश्किल होती है। तो अल्लाह को ये अमल पसंद है कि सख्त सर्दी हो और उसका बंदा जो है अपने परवरदिगार के लिए लब्बैक कह दे। देखें बात जो यहाँ पर हम करना चाहेंगे वो यह है कि ख़ुद इमाम ज़माना अजलल्लाह ताला फ़रजहु शरीफ का ज़हूर जो है वो इंतहाई करीब है और करीब आ चुका है। जो आसार किताबों में जो पेशन गोयाँ की
गई थी, तो यकीनन वो पेशन गोईयां जो है तकरीबन इत्माम पर है और खात्मे पर है। जहाँ पर आप आज की दुनिया को मुलाहजा कर रहे हैं, तो यकीनन दुनिया में काफ़ी हद तक फसाद ही फसाद है, और कोई चीज़ जो है वो नज़र नहीं आती। इंसान जो है जब खबरें सुनता है तो उस वक़्त इंसान को अंदाज़ा होता है कि दुनिया में क्या हालात चल रहे हैं। तो इस हालात में यकीनन दुआ भी करते हैं और इंशाल्लाह उम्मीद भी करते हैं कि ज़हूर इमाम ज़मान अलैहि सलाम अल्लाह के हुक्म से नज़दीक तर से हो जाए, चूँकि ज़ाहिर है कि तमाम मुश्किलात का जो हल है वो ज़हूर हज़रत से इमाम ज़माना अजलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ़ है कि इमाम जो है वो ज़हूर करे तो सब मुश्किलात जो है वो ख़ुद ब खुद हल हो जाएंगे। यहाँ पर अर्ज़ करूँ आपकी खिदमत में कि जब तक इमाम का ज़हूर जो है वो वाक़िया नहीं हुआ तो हम लोगों की क्या ज़िम्मेदारियाँ हैं। ज़िम्मेदारियों में से जैसे हमने अर्ज़ किया कि अच्छाई की तरफ रग़बत करना, और अच्छाइयों के साथ जैसे मौलाना साहब ने भी बहुत अच्छी गुफ्तगू फरमाई और फरमाया कि इंसान जो है वो अच्छाई तो कर रहा है, गुनाहों से तो बच रहा है, लेकिन साथ में वाजिबात का पैबंद नहीं है, तो ये शख्स भी खसारे में है। यकीनन एक चीज़ आपको अर्ज़ करूँ कि इंसान के जो वाजिबात होते हैं ये अच्छाइयों के साथ टच होते हैं, वो आदमी अच्छा यकीनन नहीं रह सकेगा, और गुनाह के उनको वो उनका भटकने का भी ख़तरा होता है कि अगर कोई शख्स जो है वो वाजिबात का कायल नहीं है और वाजिबात को सही तरीके से अंजाम दे नहीं दे रहा। तो इसमें उन ज़िम्मेदारियों में से जो बड़ी ज़िम्मेदारी है वो ये है कि जैसे पहले भी अर्ज़ कर चुके हैं कि आदाय वाजिबात और तर्क मुहर्रमात यानी हराम चीज़ों को इंसान छोड़ दे और वाजिबात को अंजाम दे, और जहाँ माशरा है उस माशरे में इसी से लुत्फ़ हासिल करे। देखें, अगर एक गुनहगार माशरे में आप ज़िंदगी गुजार रहे हैं तो गुनहगार माशरे में आप जो है उस वक्त उसे लज़त इस तरीके से हासिल कर रहे हैं कि लोग गुनाहों में मशगूल हैं और आप अल्लाह के तवेदार हैं, इस वजह से गुनाह नहीं कर रहे कि अल्लाह ने जो है वो मना फरमाया। तो इंसान जो है वहाँ पर भी एक लज़त जो है वो हासिल कर सकता है, लज़त है कि इंसान जो है वो किसके लिए गुनाह नहीं कर रहा, अपने परवरदिगार के रज़ा के लिए गुनाह नहीं कर रहा, रज़ा इलाही के लिए, वगर ना सारा कुछ है, जिस्म तंदुरुस्त है, पैसे भी है, सारा कुछ है, लेकिन गुनाह की तरफ क्यों नज़दीक नहीं जा रहा है, इस वजह से कि उसके परवरदिगार ने यह हुक्म दिया है कि गुनाह के नज़दीक नहीं जाना। तो ये जो है इंसान एक लज़्ज़त हासिल कर सकता है उस गुनहगार माशरे में रह के कि जहाँ लोग जो है वो गुनाहों में मसरूफ़ है और ये शख्स जो है वो अल्लाह का ताबे है। एक वाक़िया आपकी खिदमत में अर्ज़ करूँ जहाँ हज़रत इमाम ज़माना अजलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ, जो कि ज़ाहिर है कि हम पहले भी दो तीन दिन पहले भी गुफ्तगू कर रहे थे कि इमाम से मुलाकात हो सकती है कि नहीं हो सकती, और इमाम को किन लोगों की ज़रूरत है। करबला मुक़दसा के एक आलिमुद्दीन लिखते हैं कि मैं उन दिनों में करबला में ही था और इल्म जफर पे नहायत ही उबूर रखता हूँ, क्योंकि ज़ाहिर इल्म जफर एक ऐसा इल्म है कि इंसान जफर के ज़रिए से बाज़ ऐसी खुफिया और बाज़ ऐसी बातनी चीज़ों का अंदाज़ा लगा लेता है कि ये दर हकीकत क्या है। जफर एक नहायत ही दकीक इल्म है। आज के दौर में ये जो जफर के दावेदार है ये अक्सर झूठ बोलने वाले होते हैं, इनको ये सिर्फ जो ये तावीज़ और ये चीज़ें लिखते हैं वो कहते हैं इल्म जफर और रमल और ये मैं करके आपके लिए करूँगा, ये अक्सर झूठे होते हैं। बहुत कम लोग होते हैं जो इन उलूम पर, जिनको उलूम गरीबा कहते हैं, यानी ये कैसे गरीब इलम होते हैं कि बड़े दकीक भी होते हैं और इसको समझने वाला शख्स जो है बड़ा बहुत काम कर सकता है, इसमें कोई शक नहीं। जफर है, रमल है और बहुत सारे और उलूम हैं कि जो नहायत ही दकीक उलूम है। तो ये करबला मुक़दस में जो आलिम दीन था ये इल्म जफर पे नहायत ही तसल्लुत रखते थे, और ये बहुत सारे चीज़ जो है वो जफर के ज़रिए से इसको पता चल जाता था। तो एक दफ़ा इसने कोशिश की कि मैं इस इल्म जफर के ज़रिए से ये अंदाज़ा लगा सकूं कि इस वक्त वक्त के इमाम कहाँ है, वक्त के इमाम कहाँ है। तो इस शख्स ने जफर के ज़रिए से अंदाज़ा लगाया कि इस वक्त खुशबख्ताना इमाम ज़माना अजल्लल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ करबला मुक़दसा में ही मौजूद है, और करबला मुक़दसा में सहन हज़रत सैयद शुहदा अलैहिस्सलाम में फ़लां सहन में
एक शख्स के साथ तशरीफ़ फरमा है और उनके साथ महवे गुफ्तगू है। तो ये फौरन अपने घर से निकला और इसने कहा कि इससे पहले के इमाम जो है वो तशरीफ़ ले जाए, मैं जाके इमाम की ज़ियारत करूँ। तो ये शख्स जो है वो फौरन हरम हज़रत सैयद शुहदा अलैहिस्सलाम की तरफ बढ़े और बड़े तेज़ी से गए। जब वो सहन में पहुँचे, देखा कि वक्त के इमाम जो है एक बूढ़े से शख्स के साथ, एक सफ़ेद रीश शख्स के साथ जो कि उम्र रसीदा थे, उनके साथ बैठे हैं और बड़ी मोहब्बत से गुफ्तगू कर रहे हैं, बड़ी मोहब्बत से। तो इसने जब दूर से देखा तो इसने कहा क्या खुशबख्त यह आदमी है, वक्त का इमाम इसके साथ इस कदर लुत्फ और इस कदर मोहब्बत से गुफ्तगू कर रहे हैं, इससे अच्छा आदमी और कौन हो सकता है। तो ये फौरन गए और पता चला कि चूंकि उसी महले का आदमी था, कुफलसास था, कुफलसास ताले ताला बनाने वाला था, लोगों के घरों के ताले बनाता था, ये पुराना ज़माना था। ताले जो है वो वैसे मशीनों से तो नहीं बनते थे, ये ताले जो है वो हाथ से बनाते थे, और या जो है ताले को जब ख़राब होता था तो तब भी ये तामीर कराता था। देखा, पता चला कि ये कुफलसास है, तो इसको बड़ा ताज्जुब हुआ कि कर्बलाए मुकद्दसा में हम जैसे उलमा मौजूद है, इमाम ज़माना अजल्लाह ताला फ़रजहु शरीफ जो कि वक्त के इमाम है, वो जाके इस कुफलसास के साथ बैठे हैं। तो इसको बड़ा ताज्जुब हुआ कि इस कुफलसास ने ऐसे कौन से खैर के आमाल अंजाम दिए कि वक्त के इमाम से इस कदर राज़ी है कि चल के इससे मुलाकात कर रहे हैं। तो ये शख्स जो है, चूँकि इसको यह अंदाज़ा था कि वक्त के इमाम के साथ गुफ्तगू नहीं करनी है, वक्त के इमाम के साथ कोई तकाजे होते हैं, तो जूँ ही ये वहाँ पहुँचा तो इमाम ने उस बूढ़े शख्स से खुदा हाफिज़ी की और चलने लग गए। तो इन्हें नज़दीक गया, जब नज़दीक गया तो इमाम ने इसको देख के कहा कि ऐ आलिम, कोशिश किया कर इस कुफलसास की तरह बन जा। अल्लाह अकबर, कोशिश किया कर के इस कुफलसास की तरह हो जाओ। और इमाम जो है ये कह के रुखसत हुए। तो मैं फौरन उस कुफलसास के पास गया और मैंने कहा कि ये जो शख्स आपके पास आया था ये कौन था, क्या आप जानते हैं इसको? तो उसने कहा मैं ज़्यादा तो नहीं जानता, लेकिन इसका नाम सैयद महदी है। तो उन्होंने कहा इसी हद तक? उसने कहा नहीं, मैं इनके वालिद साहब के नाम को भी जानता हूँ, उसके वालिद का नाम सैयद हसन था जो कि अभी मरहूम हो चुके हैं, फौत हो चुके हैं। तो इसको दकीकन इस आलमीदीन को पता चला कि ये जो महदी, सैयद महदी बताया है, ये वक्त के इमाम हज़रत इमाम महदी अजल्लाह ताला फ़रजहु शरीफ है। और ये जो कह रहा है कि इसका बाप जो है वो सैयद हसन था, तो ये हसन जो है सैयद हसन इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम है। तो इसको पता चला, तो इसने एक दफ़ा कहा कि मैं इसको तौज़ीह दे दूं कि ये आप जो कह रहे हैं ये वक्त के इमाम थे सैयद महदी, ये आप जैसे नॉर्मली जैसे सादात किराम के लिए सैयद महदी और सैयद हसन कह रहे हैं, ये सैयद हसन और सैयद महदी आप जो है किस उनवान से कह रहे हैं, ये वक्त के इमाम इमाम महदी अजल्लाह ताला फ़रजहु शरीफ है, और ये जो सैयद हसन आप कह रहे हैं ये इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम है। लेकिन इसने फिर जब है जहन में सोचा, उसने कहा शायद इसके लिए मुनासिब नहीं था कि वक्त के इमाम जो है वो इस शख्स को मज़ीद जो है वो तौज़ीहात देता। तो इसने बहरहाल वहाँ चुप हो गए, और लेकिन इसको एक बात जो है वो जहन में आई। और जब इमाम इनसे रुखसत हो रहे थे तो इमाम ने फरमाया कि कोशिश करके इस कुफलसास की तरह बन जा। तो इसने जाके तहकीकात शुरू किए कि ये शख्स जो है ऐसे कौन से खैर के अंजाम आमाल अंजाम देता है कि इमाम के वक्त के इमाम की इतनी बड़ी लुत्फ़ है इसके ऊपर। तो इसने जब कोशिश की तो इसको ये अंदाज़ा हुआ कि ये अपने वादे का बड़ा पक्का है, वादा किसी के साथ कर ले तो ये चाहे आसमान ज़मीन हो जाए ये वादे से नहीं हटता। अगर किसी को ये कह दिया कि मैं आपका ये ताला जो है मसलन फलां वक्त को बनाऊंगा, तो उससे पहले पहले ताले को यह आमादा करके रख लेता है। एक तो वादे का बड़ा पैबंद है कि जिसके साथ भी वादा करे वादे पर वफा करने वाला है। ज़ाहिर है कुरान और रिवायात में भी है कि वादा वफाई जो है ये एक मोमिन का, मोमिन की जीनत है, इसको कम नहीं न समझे।
हम लोग जो है जैसे वादा वफाई नहीं करते, कभी कभी झूठ बोल देते हैं। बच्चों को भी झूठ नहीं बोलना चाहिए। इंसान जो है वो बच्चे को मसलन एक वादा बच्चे के साथ कर लिया, फिर उसको उसने अंजाम नहीं दिया, बच्चा जो है इसे बुरे असरात पड़ते हैं। क्या क्या बुरा है वो शख्स जो कि किसी एक मोमिन के साथ वादा करे और फिर अपने वादे की वफा न करें? बहुत बुरी बात है। इंसान वादे वफाई जो है, इजाबात तुम फला तुखलिफू, जब आप वादा करो तो उसकी खिलाफ वर्जी न करो। तो यह आलिम को एक तो ये पता चला कि ये जो कुफलसाज है, ये कुफलसाज जो करबलाए मुकद्दस हमें ताला बनाते हैं, एक तो यह है कि अपने वादे का बड़ा पक्का है, कभी वादे के खिलाफ वर्जी नहीं करता। दूसरी चीज़ का पता चला कि ये लोगों के साथ बहुत अच्छे अखलाकियात रखता है, अखलाक बहुत अच्छे हैं, यानी अखलाक इस कदर इसके अच्छे हैं कि लोग जो है इसको देख के लोग जो है वो खुश हो जाते हैं। अल्लाह अकबर, यानी अखलाकियात इसके आला दर्जे के अखलाकियात हैं। उस दिन भी हम कह रहे थे कि रसूल अल्लाह ने फरमाया कि बाइस तो बेमकारम अखलाक, हम जो है वो हमें अखलाक के लिए भेजा गया है, अखलाक सही करने के लिए। अखलाक लोगों के साथ कैसे होने चाहिए, ये मोमिन का शेवा है। जब उस आलिम से, इतने बड़े आलिम से इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम कह रहे, तू कोशिश कर इस कुफलसाज की तरह हो जा, यानी वो इतना बड़ा आलिम है, इतना बड़ा फाजिल है, ज़ाहिर नमाजी भी पढ़ाता होगा, ज़ाहिर लोगों को मसले भी बताता होगा, इमाम जो है वो राज़ी किस चीज़ पे हो रहा है? इमाम राज़ी ये है कि वो इस कुफलसाज से राज़ी है। ये लम्हे फिक्रिया है, ये लम्हे फिक्रिया है कि हम जो है वो किस कदर, यानी हम हमारी ज़िंदगी कैसी, और इमाम कितना दकीक नज़र हम हमारे ऊपर रखे हुए हैं कि हम किस कदर मुखलिस है और क्या कर रहे हैं, ये ज़रूरी है। पता चला कि अव्वल इसकी सिफत यह है कि यह वादे का पैबंद है, दूसरी सिफत इसकी यह है कि ये शख्स जो है लोगों के साथ माशरे में खुश अखलाक है, किसी को अजियत नहीं करता, लोग इसको देख के इसकी खुश अखलाक की वजह से इससे मोहब्बत करते हैं। और अगली चीज़ जो थी, ये पता चला कि यह अपने वाजिबात को बड़ी दकीक तरीके से अदा करता है, यानी उस कुफल साज में भी, कुफल साजी में भी अल्लाह का इतना बड़ा शाकिर है, इतना बड़ा शुक्रगुजार है, क्योंकि कुफल साजी कोई इतना अच्छा शगल नहीं है। और वो भी इंसान बूढ़ा हो जाए, 70 साल 80 साल उसकी एज है, अभी भी आप वही ताले बनाते रहो और ज़ाहिर है उससे क्या दरामद होगी, इंसान क्या कितना पैसा कमा सकता है, तकलीफ़ात है, लेकिन उसके बावजूद भी ये शख्स जो है खुदा का शाकिर है, नमाज का पैबंद है, वाले वक्त नमाज पढ़ता है। उसके अलावा जो है ये शख्स इस कदर लोगों के साथ खुश अखलाकी है, वादे का पैबंद है। तीसरी जो सिफत उसकी थी कि नमाज का शदीद पैबंद है और वाजिबात अंजाम देता है, यानी अगर उस कुफलसाजी में भी खुम्स का पैसा थोड़ा सा भी इसका निकलता है तो उसको जाके गरीब सैयद को देता है। ये है असल चीज़ कि इंसान जो है वो किस कदर दकीक है, और इमाम की हमारे ऊपर कितनी दकीक निगाह है इस पर भी गौर करना चाहिए। ये अंदाज़ा इंसान न करे कि हम जो है वो ज़िंदगी गुजार रहे हैं वक्त के, इमाम की हमारे ऊपर क्या निगाह होगी और क्या नहीं होगी। इमाम जो है वो दकीक तरीके से हमें मुलाहजा कर रहे हैं, हमारे हर अमल से इमाम को पता है कि हम जो है वो क्या कर रहे हैं और क्या हमारी ज़िंदगी है, लोगों के साथ हमारे क्या अखलाकियात है, और हम इबादात में कितने पैबंद हैं, हम जो है वो क्या वो है। यानी अगर इन तीनों चीज़ों को देखा जाए तो दो सिफात जो है वो माशरे से मरबूत है, दो सिफात माशरे से मरबूत है, वादी की वफा और खुश अखलाकी, और तीसरी सिफत जो है वो खुदा की, खुदा के साथ में वो है, वो खुदा से है वो हिसाब किताब। तो हम लोगों को अवलन जिस माशरे में रह रहे हैं वहाँ पर हमारे अखलाक जो है वो बेहतर हो, लोग कहे कि ये अहले बैत का मानने वाला है, यानी लोग जो है हमें ये नहीं कहना पड़े कि हम जो है वो शिया है, ये लोग जो है हमारे अखलाक को देख के ये कहे कि ये जो है वो मौला का शिया है। हुज्जत खुदा के ज़हूर के लिए कसरत से दुआ किया कीजिए। अल्लाहुम्मा अज्जल लिवलीयकल फ़रज।